14 प्रो मैक्स से चार्जिंग नहीं हो रहा। आज इसको चार्जिंग पोर्ट हम चेंज कर रहे हैं। सिंपल हीट देकर आप इसको ओपन कीजिए, सेम लाइक 12 प्रो मैक्स, 13 प्रो मैक्स, बट एहतियात करनी पड़ेगी आपको, एलसीडी आपसे ब्रोक ना हो जाए। ये चार्जिंग पोर्ट है, मैंने दूसरे मोबाइल से निकाल कर इसमें लगा रहा हूँ। मार्केट में भी ओरिजिनल आए नहीं है, वो लगाने से अक्सर मोबाइल रीस्टार्ट हो रहा है, तो मोबाइल से निकाल कर इसमें लगा रहा हूँ। इंशाल्लाह ये बिल्कुल सेम लाइक एप्पल की तरह वर्क करेगा। स्क्रू देखिए, मैंने बिल्कुल डिसिप्लिन से रखे हुए हैं ताकि कोई भी स्क्रू मिसिंग ना हो, सब ऐड हो जाए। वीडियो देख के आप प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए। शेयर तो आप नहीं करेंगे, आई नो, लाइक ज़रूर कर दीजिए प्लीज़। Thank you so much for watching. Who want to repair your mobile, so please contact us. अभी हम चार्जिंग लगाते हैं। चार्ज हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। जी जनाब, चार्ज हो रहा है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।